व्हाट्सएप गाइस, कैसे लोग वेलकम बैक नहीं हो रहे। तो गाइस आज की ये वीडियो के अंदर मैं लेजेंड ड्रिफ्ट कार्ड की वीडियो बनाऊंगा। तो गाइस इस गेम के अंदर ड्रिफ्टिंग वगैरह हमने करनी होती है, साथ में हमें पॉइंट दिए जाते हैं, इसके साथ में पेमेंट भी दी जाती है। तो गाइस अब फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इसके अंदर ऐसे ड्रिफ्टिंग मार कर चलानी होती है। तो गाइस इसके अंदर मैंने आज ही डाउनलोड की थी, मैंने कहा तो वीडियो भी बनाया था, साथ का गेम को भी टेस्ट कर लेते हैं। तो गाइस आप इस गेम को ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, गेम बहुत आला है। तो वैसे ये गेम इस हिसाब से बनाई गई है, यानी कि जो रेसर होते हैं नहीं उनके टाइप की है, उस टाइप की है। तो आप कार की रेसिंग भी कर सकते हैं, साथ में ड्रिफ्टिंग भी कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और साथ में अगर वीडियो अच्छी लगी तो बेल आइकन को दोबारा मत भूलिएगा, साथ में लाइक भी ना करना मत भूलिएगा। तो गाइस ये देखें मेरी ड्रिफ्टिंग। आई नो, मुझे पता है कि मैं बहुत बड़ा ड्रिफ्टर मैन हूँ। तो गाइस इसके अंदर ड्रिफ्टिंग वगैरह भी करनी होती है, साथ में आपको पता भी चलता है कि कैसे हमने गाड़ी के अंदर, अगर आपने ड्रिफ्टिंग करनी है तो गाड़ी के अंदर हम कैसे ड्रिफ्टिंग कर सकते हैं। ये गाइस हमारा टाइम ख़त्म होने वाला है। तो ये गाइस टाइम ख़त्म हो गया हमारा। वैसे इस गेम के अंदर यही होता है कि हमने गेम को चैलेंज वगैरह करने होते हैं, और साथ में ड्रिफ्टिंग वगैरह भी हम ये सिखाते हैं कि हमें पता लगता है रियल लाइफ में हम कैसे ड्रिफ्टिंग। तो गाइस वीडियो को एंड करते हैं, तो बाय बाय।